सर्दी, खांसी, जुकाम और गला ख़राब से हर कोई परेशान है इस बारिश के मौसम में। इसके लिए घर पर ही आप आसाम से इसका इलाज कर सकते हैं। 1 गिलास पानी में थोड़ा आपको काली मिर्च, लौंग, अदरक और सिनेमम डालना है और फिर थोड़ा सा 1 चम्मच हल्दी डाल दीजिए और तुलसी का पाउडर अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, और नहीं है तो तुलसी के 2-3 पत्ते इसमें डाल के अच्छे से काढ़े की तरह इसे उबाल लीजिए, यानी कि पानी को आपको आधा हो जाए इतने देर तक उबालना है। फिर ठंडा होने पर इसे 1 कप में छान लीजिए। उसमें थोड़ा सा शहद आपको मिलाना है जो गले को आराम दे, ठंडक दे, और ये आपकी रेमेडी तैयार है। इसे यूज़ करना शुरू कीजिए।